अमेरिका में मची तबाही। केंटकी से जॉर्जिया तक बाढ़ ने ली 9 जाने। 39,000 घरों में बिजली पानी बंद। क्या यह क्लाइमेट चेंज का नया रौद्र रूप है? आखिर कैसे एक रात ने बदल दिया हजारों लोगों की जिंदगी? दरअसल यूएस के अंदर मात्र 24 घंटे में 10 इंच बारिश हो गई है, जिसके वजह से नदियां उफान पर हैं, बांध टूट गए हैं और लोग अपने ही घरों में फंस गए हैं। एनडीआरएफ की टीमें लगी है रेस्क्यू ऑपरेशन में। इस बाढ़ ने लोगों का सारा जमा पूंजी बर्बाद कर दिया है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल है कि क्या यह नेचुरल डिजास्टर है या ह्यूमन मेड क्राइसिस? वैज्ञानिकों की माने तो वैज्ञानिकों ने 10 साल पहले यूएस गवर्नमेंट को चेतावनी दी थी कि ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ऐसे एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स अमेरिका में होंगे। वैसे आपको नहीं लगता कि 2024-25 में ग्लोबल वार्मिंग ने अमेरिका में काफी तबाही मचाई है? कमेंट सेक्शन में यस और नो जरूर लिखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक कर दीजिएगा।